वेलकम टू पकाना विद शबाना। आज मैं आपको फिर से पकाऊंगी। आइए बनाते हैं आज इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। पहले हम सॉस पैन में पानी को उबालेंगे और फिर सारे हर्ब्स को स्मॉल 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 पीसेस में कट करो और एक एक करके पैन में भरो। हेलो मैडम, जस्ट अ मिनट। एक इम्यूनिटी बूस्टर काढ़े के लिए इतना तामझाम? डाबर आयुष्वाद काढ़ा है ना। डाबर आयुष्वाद काढ़ा में है अदरक, तुलसी, दालचीनी और काली मिर्च की इम्यूनिटी बूस्टिंग पावर, जो बनाए आपको इम्यूनिटी का सुपरस्टार। अच्छा जी, इससे क्या होता है? आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा बताए गए ये आयुर्वेदिक हर्ब्स सिर्फ इम्यूनिटी ही बूस्ट नहीं करते, बल्कि सर्दी, खांसी, जुकाम से भी लड़ते हैं और इससे गले को भी राहत मिलती है। तो ये तामझाम हटाओ और डाबर का इस रेडी टू मिक्स काढ़े का फायदा उठाओ। ये रेडी टू बॉयल काढ़ा मिक्स बस पानी में 2-3 मिनट उबालो, छानो और डाबर आयुष्वाद काढ़ा पीने के लिए तैयार। क्यों, है ना आसान? तो अब से पकाना बंद और पिलाना चालू। डाबर आयुष्वाद काढ़ा, इम्यूनिटी का सुपरस्टार।